बार डिस्क की चेस्ट की मसल को कैसे कवर करें? ठीक है, आर्म्स हो गया, डेल्ट हो गया, ठीक है बेटा। अब इसमें जो है चेस्ट की मसल को किस तरीके से कवर करते चलेंगे? लेग बेंड कर, ठीक है। अब ध्यान से देखना भाई, आप भी देखना इसका। तो बेटा वाली बात है कि लोअर बैक की जो स्ट्रेचिंग बताई मैंने वो करते रहो, क्योंकि कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन नजदीक आ रहे हैं, ठीक है। कोच जी, बार डिस्क की चेस्ट की मसल को कैसे कवर करें? ठीक है, चेस्ट के मसल को है जी। जी, जय श्री राम दोस्तों, आपके अपने चैनल राकेश सिटी फिटनेस में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, जैसा कि मोहसिन का भी सवाल है कि बार डिप्स में जो है अपनी चेस्ट की मसल को भी कैसे कवर करते चले, तो इसमें एक छोटा सा वेरिएशन बता रहा हूँ, वो भी आप भी ऐड कर सकते हो अपने वार्म अप के अंदर जो है। बेटा एक बार करन आज एक बार करके दिखाई। देखो नॉर्मली जो है बार डिप्स आप लोग और हम लोग जो है सिंपली लेते हैं, जो इसमें कि आपका अपर पार्ट जो है वो कवर होता है, ठीक है। आर्म्स हो गया, डेल्ट हो गया, ठीक है बेटा। अब इसमें जो है चेस्ट की मसल को किस तरीके से कवर करते चलेंगे? बेटा एक मिनट रुक जा, चल लिफ्ट मार, लेग बेंड कर, ठीक है। अब ध्यान से देखना भाई, आप भी देखना इसका थोड़ा स्लोप बना दो, ठीक है। स्लोप बना दिया, नीचे होल्ड करियो और स्लो मोशन मिलेगा, ठीक है। रेलगाड़ी नहीं छूट रही, आराम से, और एल्बो को फ्लैट मत कर, बस यहाँ होल्ड करना है, ठीक है बेटा। जी गुरु जी, शाबाश, ठीक है। कहाँ सर रख करण? चेस्ट पे गुरु जी। एल्बो को सीधा मत कर, हाँ ठीक है, और बैंड रख, शाबाश। तो बेटा कहीं ना कहीं जब आप बार डिप्स कवर करोगे, चेस्ट वाले दिन वर्कआउट वगैरह लेके चलते हो, तो हफ्ते में दो दिन जो है इसको भी ऐड कर सकते हो आप, तो कहीं ना कहीं आपकी लोअर चेस्ट को कवर करता पाएगा, ठीक है। मैं एक बार और फिर करण को करवा के दिखा देता हूँ किस तरीके से कवर करना है, ठीक है बेटा। करण थोड़ी स्पीड कम रखना बेटा, ठीक है, चल, और होल्ड करके लेना, और एल्बो को बिल्कुल फ्लैट मत करना, ये, शाबाश, ठीक है बेटा। तो ये वेरिएशन जो है आप भी ऐड कर सकते हो, अपना जो चेस्ट की मसल है उसमें कवर करेगा, जिस तरीके मैंने बताया हफ्ते में दो दिन जो है वार्म अप में आप ऐड कर सकते हो इस एक्सरसाइज को, ठीक है बेटा, इस वेरिएशन को। तो बहुत जल्द मिलते हैं हम एक नई वीडियो के साथ, थैंक यू गाइज़।